Hello friends, how are you doing? Hope you all are fine. I am Sheikh FARZAN Ali. Welcome you all to my new video. So friends, our today's video is on the question answer of the first unit of Nightingale and the Rose. तो फ्रेंड्स आज वीडियो रे आमे नाइटिंगेल एंड रोज रो फर्स्ट यूनिट रो क्वेश्चन आंसर डिस्कशन करिबा। पूर्व वीडियो रे आमे नाइटिंगेल एंड रोज रो फर्स्ट यूनिट डिस्कशन करि सारिछु, तार टेक्स्ट रो इंटरप्रिटेशन करि सारिछु। आज देखिबा ए फर्स्ट यूनिट रो क्वेश्चन सब कोन अछि एंड तार आंसर कोन हबो। तो फ्रेंड्स जेमति कि तमाने जानिछो नाइटिंगेल एंड रोज ए चैप्टर टी +2 सेकेंड ईयर आर्ट्स साइंस कॉमर्स पिलांको पई CHSE ओडिशा बोर्ड रो पिलांको पई एटा अटे एंड एटा इनविटेशन टू बुक रो एटा अछि जोटा कि नॉन डिटेल स्टडीज अछि स्टोरीज अछि। तो फर्स्ट यूनिट हम डिस्कशन करथलो। फर्स्ट यूनिट रे तीनोटी प्रश्न अछि, ताहा सहित हम देखिबा किछि जदि एक्स्ट्रा प्रश्न भी हेई पारुथिबो फर्स्ट यूनिट रु सेटा हम डिस्कशन करिबा। तो देखिबा वर्तमान प्रश्न आ तार उत्तर को हमें जिबा। फ्रेंड्स, chapter is Nightingale and the Rose, which is written by famous Irish writer Oscar Wilde. Unit 1 question answer. तो friends हमें देखिबा Unit 1 रो question answer देखिबा। First question is like that: Why does the young student pine for a red rose? काहे कि से स्टूडेंट टी गोटे रेड रोज पाई नाली गोलाप फूल पाई से दुख प्रकाश करूथला, कांदुथला। तो देखिबा तार उत्तर कौन अच्छी आमे देखिबा जिबा उत्तर को जिबा। द यंग स्टूडेंट was fall in love with a girl. His beloved had promised that she would dance with him till dawn in the party thrown by prince. If he failed to bring red rose, she would pass by him and would dance with others. To his despair, to his despair, he could not get any red rose in his entire garden for his lady love, and therefore he was pining. तो ये यार माने उछि कि से यंग स्टूडेंट कहीं की कांदुथिला नाली गोलाप फूल पाई, कहीं कि ना पिलाटी गोटे प्रेम रे पड़ी जाइथिला, गोटे झियर प्रेम रे पड़ी जाइथिला, जे कि तार बिलवेड तार प्रियतमा ताकू प्रतिज्ञा करिथिला, ताकू डिमांड करिथिला कि से जदि गोटे नाली गोलाप फूल आनिकी दब तेबे से ताहा सहित सकाळ पर्यंत भोर पर्यंत गोटे पार्टी रे डांस करिवो, जो पार्टीटा को कि राजकुमार देइछंती सेही पार्टी रे ता सहित से सकाळ पर्यंत डांस करिवो। एंड से पिलाटी भाबिला कि जदि मु फेल हे जिबी आनिबा पई नाली गोलाप फूलटी से मते क्रॉस करिकी पळेबो, पास करिकी पळेबो एंड अलगा कहा सहित डांस करिवो, से मो सहित डांस करिवो नाही। टू हिज डेस्पायर, एठी गोटे स्पेलिंग मिस्टेक हेची, DESPIRE एटा हबो, डेस्पायर हबो। ओके, तो माने दुख तार दुर्दशा, तार आमे कहि परिबा कष्ट, तार दुर्दशा को आमे कहि पर टू हिज डेस्पायर ही कुड नॉट गेट एनी रेड रोज इन हिज एंटायर गार्डन। से पिलाटीर दुख यही कि थिला कि से संपूर्ण गार्डन रे तार गार्डन रे गोटिए भी से फूल पाई पारिला नाही, तार लेडी लव को देवा पई, तार प्रियतमा को देवा पई। सेथि पई से पाइनिंग करथला, सेथि पई से दुख प्रकाश करूथिला बसिकी। तो वर्तमान हमें सेकंड क्वेश्चन को जिबा। देखिबा सेकंड क्वेश्चन टा कोन अछि। व्हाई डज द नाइटिंगेल एडमायर द यंग स्टूडेंट? नाइटिंगेल काहे कि से यंग स्टूडेंट को, से छात्र को एडमायर करिथिला, प्रशंसा करिथिला। एडमायर माने प्रशंसा, काहे कि से बालकर प्रशंसा करिथिला। द नाइटिंगेल एडमायर्ड द यंग स्टूडेंट बिकॉज शी थॉट दैट ही वाज ए ट्रू लवर who pined for a red rose to please his lady love. नाइटिंगेल एथि पई से पिलाटी को एडमायर करिथिला, प्रशंसा करिथिला कि नाइटिंगेल भाबुथिला से पिलाटी होछि गोटे ट्रू लवर, सच्चा प्रेमिकटीए, जे कि कष्ट करूछि, दुख पाउछि, तार निजर प्रियतमा को से खुशी करि पारु नाही गोटे नाली फूल गोलाप फूल देकी। ओके, तो से कांदुछि, ता प्रियतमा को खुशी न करि पारिथिबारु से कांदुछि, से दुख प्रकाश करूछि। सेति नाइटिंगेल भाबिला कि से होछि गोटे सच्चोट प्रेमिक।
Nightingale was very much moved by the sincerity of young student towards love, and she said that his hair was dark as the night and his lips were as red as the rose of his desire, but passion had made his face like pale ivory and sorrow was upon his brow. Okay, नाइटिंगेल संपूर्ण भाव में मूव्ड हो जाइतला मीन्स प्रभावित हो जाइतला नाइटिंगेल टी मूव्ड माने होची प्रभावित हवा नाइटिंगेल ये जो बालकर सिंसियरिटी को प्रेम प्रति तार सचोट पणिया प्रेम प्रति तार डेडिकेशन देखिकी संपूर्ण भाव में नाइटिंगेल टी प्रभावित हो जाइतला एंड नाइटिंगेल चिंता कला देखिला कि से बालकटर हेयरटा होची संपूर्ण नाली ए जो कला कलर अच्छी ओके एंड से यंग अच्छी एंड तार ओठती पूरा रेड रोज भाया रेड अच्छी एंड तार जो डिजायर रो जो रोज अच्छी रेड रोज से आशा करुच्ची से प्रकार ता ओठटी नाली अच्छी किंतु एते सुंदर बालक एते हैंडसम बालकटीए किंतु ये जो दुखटा प्रकाश करुच्ची गोटे नाली गोलाप फूल पाई पारुनी से जो दुख प्रकाश करुच्ची ओके ता मुहरे गोटे पेलनेस अच्छी पेल मीन्स आम कहीपर मलिन पड़ीजा पेल मान हूँ फिका पड़ीजा मलिन पड़ीजा इवोरी कहुए डल व्हाइट कलर को कहुए ओके तो ता मुह संपूर्ण भाव में सेता पड़ जाइए फिका पड़ जाइए आउ तार आईब्रो रे दुखटा पूरा झलसी उठुची दुखटा जना पड़ुची तापने एठी नाइटिंगेल देखुची नाइटिंगेल भावुची पिलाटी सचोट प्रेमिकटी अटे जी कि दुख पाउची कहीं से निज प्रियतमा को खुशी करि पारु नाही गोटा गोलाप फूल आनिकी देई पारु नाही सेई दुखरे ता चेहराटा मलिन पड़ी जाइछि एइथिपई से नाइटिंगेल टी पिलाटी को कौन कला एडमायर कला प्रशंसा कला। बर्तमान आम थर्ड क्वेश्चन देखिबा थर्ड क्वेश्चन हमर बही रे गोटे अछि एंड तार आउ गोटे क्वेश्चन भी हेई परिबो थर्ड क्वेश्चन ए प्रकार अछि हाउ डज द नाइटिंगेल वंडर एट द मिस्ट्री ऑफ लव नाइटिंगेल केमिति आश्चर्य प्रकाश कला ये जो प्रेमर मिस्ट्री को लेकिन प्रेमर जो रहस्य को लेकिन रहस्यमय प्रेम प्रति नाइटिंगेल रो चिंताधारा कौन थिला नाइटिंगेल रो आइडिया रे ए प्रेम कौन थिला और तार गोटे क्वेश्चन भी हो पारिबो गिव ए ब्रीफ डिस्क्रिप्शन ऑफ नाइटिंगेल्स कांसेप्ट ऑफ लव नाइटिंगेल रो कांसेप्ट कौन थिला प्रेम को लेकिन नाइटिंगेल रो चिंताधारा कौन थिला ए विषय आमे भी डिस्कशन करिबा देखिबा उत्तर कौन अछि द नाइटिंगेल थिंग्स लव टू बी ए वंडरफुल थिंग शी सेज दैट नाइट आफ्टर नाइट शी हैज sung of love but what she sings of the students suffer what is joy to her that is pain to him नाइटिंगेल चिंता कला कि प्रेम होची गोटे वंडरफुल थिंग गोटे आश्चर्यकर जिनसटीए ओके कहीं ना जो प्रेम पाई से राति राति प्रेम गीत सैड सॉन्ग गान करुची नाइटिंगेल आउ से प्रेम ही पिलाटी को कष्ट दौची आउ से प्रेम पाई पिलाटी सफर होची ओके जो प्रेमर गीत से गान करी खुशी पाउची नाइटिंगेल ओके से प्रेम ही ताकू कष्ट दौची से कहला व्हाट इज जॉय टू हर दैट इज पेन टू हिम जोटा मो पाई खुशी सेटा से बालक पाई दुख अटे ओके तापर से कहला लव इज मोर प्रीसियस देन एमेरल्ड प्रेमटा एमेरल्ड ठारू दुर्मूल्य एमेरल्ड होजी गोटे दुर्मूल्य पत्थर ताहा ठारू भी प्रीसियस प्रीसियस माने मूल्यवान आमे कहि परिबा प्रेमटी गोटे दुर्मूल्य पत्थर ठारू भी मूल्यवान pearls and pomegranates cannot buy it pearls means मोती pomegranates आमे कहि परिबा डालिंब ओके कहना बुलबुल चढ़ईटीए नाइटिंगेल चढ़ईटीए डालिंब गछरे बसा बांधे और डालिंब ताकू बहुत भल लगे तो पियर्स एंड पॉमिग्रेनेट्स बदल रे भी प्रेम किणा जाई परिबो नाही नॉट कैन इट बी सोल्ड इन मार्केट प्लेस ना कि प्रेम को आमे कोनोसी मार्केट प्लेस रे बिक्री करि परिबा ना कि मार्केट प्लेस रे आमे पाई परिबा इट कैनॉट बी ब्रॉट फ्रॉम मर्चेंट्स और एक्सचेंज ऑफ गोल्ड ना कि आमे याकू कौनसी मर्चेंट पाखरु किनी परिबा मर्चेंट माने व्यवसायी बेपारी ठारु आमे किनी परिबा ना कि आमे प्रति बदल रे पाई परिबा कहार सुनार प्रति बदल रे आमे प्रेम को पाई परिबा एई आइडिया थिला एई कांसेप्ट थिला एई चिंताधारा थिला कहार नाइटिंगेल र चिंताधारा थिला प्रेम को नेकी
तो बर्तमान आम जीवा फोर्थ क्वेश्चन कौन अच्छी एटा एक्स्ट्रा क्वेश्चन जोटा कि आमर यूनिट रे नाही एटा भी गोटे क्वेश्चन हो पारे एटा भी पाखापाखि सेकेंड क्वेश्चन रो समान अटे व्हाट मेड द यंग स्टूडेंट क्राई ऑल द मोर सॉरी एटा फर्स्ट क्वेश्चन जोटा अच्छी व्हाई डिड द यंग स्टूडेंट पाइन फॉर रेड रोज पाखापाखि से प्रकार अच्छी बट यार टिके आंसर भी सेम टिके डिफरेंट हम व्हाट मेड द यंग स्टूडेंट क्राई ऑल द मोर कहीं से बालकटी अत्यधिक कांदुथिला ओके अत्यधिक निराश थिला दुखरे से थिला देखिबा यार उत्तरटी कौन अटे द यंग स्टूडेंट वाज इन लव विथ ए गर्ल से स्टूडेंटी जड़े झीर प्रेम रे पड़ीथिला द प्रिंस हैज गिवन ए पार्टी नेक्स्ट नाइट एंड द गर्ल हैड प्रॉमिस्ड दैट शी वुड डांस विथ हिम इफ ही ब्रॉट हर ए रेड रोज ओके प्रिंस जी थिले से अंचल राजकुमार जी थिले से गोटे पार्टी आयोजन करथिले जो पार्टी रे की कपल डांस हबार थिला बॉल डांस हबार थिला एंड से झीटी से बालकर प्रियतमाटी ताकू प्रतिज्ञा करिथिला कि से बालक सहित भोर पर्यंत सकाळ पर्यंत डांस करिवो जदि से ताकू नाली गोलाप फुलटी आनिकी दब बट there was not a single rose in his entire garden किंतु विडंबना यही कि जे दुख यही कि जे से बालकर बगीचारे गोटे भी गोलाप फूल नथिला द स्टूडेंट कुड नॉट प्रेडिक्ट सॉरी द स्टूडेंट कुड प्रेडिक्ट दैट his dream of dancing with his beloved is going to be shattered and she would pass by him and dance with others as he has no red rose to give ए बालकर जो स्वप्नटी थिला से अनुमान करि परथला से प्रेडिक्ट करि परथला प्रेडिक्ट करिया माने अनुमान करि परथला कि तार स्वप्नटी कौन होची तार जो बिलवेड सहित तार प्रियतमा सहित नाचिबार स्वप्नटी शैटर्ड हो जाउची शैटर्ड हो जिवा माने भांगी की चूरमार हो जिवा से देखि पारुची भविष्यत को कि से नाली गोलाप फूल देई परिबो नाही ओके काने ता पाखरे नाली गोलाप फूल नाही दवा पई तार जो स्वप्न थिला तार प्रियतमा सहित नाचिबार से भांगी की चूरमार हो जाउची ओके एंड बाय थिंकिंग ऑल दिस यंग स्टूडेंट क्राइज ऑल द मोर ओके एटा चिंता जेतेबेले से करूची कि से गोलाप फूल देई परिबो नाही एंड तार प्रियतमा ता सहित नाचिबो नाही आ कहा सहित नाचिबो एई दुखटकु से जेतेबेले मने पकाउची से बहु जोरे कांदीबाकू लागुची तो फ्रेंड्स एई यूनिट रु फर्स्ट यूनिट रु यूनिट 1 रु हमर एई बही रे तीनोटी प्रश्न थिला ओके आमे सॉरी यूनिट 1 रु बही रु तीनोटी प्रश्न थिला आ गोटे एक्स्ट्रा प्रश्न एटा ता भितर मु बाहर करिछि तो सर्वमोट 4टी प्रश्न अछि आशा करूछि कि एटा ए जो वीडियोटी तम पई हेल्पफुल हबो आ नेक्स्ट वीडियो रे हमें आउ गोटे यूनिट सेकेंड यूनिट रो क्वेश्चन आंसर डिस्कशन करिबा ओके एंड सेकेंड फर्स्ट यूनिट रो जो वीडियोटा इंटरप्रिटेशन ऑफ द टेक्स्ट रो जो इंटरप्रिटेशन टा मु यार डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे भी दे देथिबी तमे से डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जाई कि भी फर्स्ट यूनिट रो वीडियोटा को भी तमे देखि परिबो थैंक यू।